क्या आपका बच्चा कॉफ सिरप लेने के बाद टायर्ड और स्लीपी फील करता है? रीजन हो सकता है सिरप में यूज किए गए आर्टिफिशियल मिक्सेस। ट्राई बेबी ऑर्गेनोस आयुर्वेदिक कंट्रास्ट कॉफ सिरप, जो 100% आयुर्वेदिक है और नॉन ड्राउजी फॉर्मूला से बना है, जिसमें है पुष्कर मूल जो लंग हेल्थ को सपोर्ट करे, आंबा हल्दी जो थ्रोट इन्फ्लेमेशन को कम करे, मुलेठी जो सोरनेस को कम करे और इन्फेक्शन से लड़े, कांता करी खांसी और फ्लेम को दूर करे। तो अब कफ का टेंशन खत्म, चूज कंट्रास्ट कॉफ सिरप।